नमस्कार दोस्तों, स्वागत है धात्री केयर विद डॉक्टर राहुल सरकार पॉडकास्ट में, जहां हम बात करते हैं आपकी असली तकलीफों की और उनके असली समाधान की। आज हमारे साथ हैं डॉक्टर राहुल सरकार, आयुर्वेदिक फिजिशियन और धात्री केयर के फाउंडर। डॉक्टर साहब, आपका स्वागत है। बहुत धन्यवाद सुगंधा जी आपका, और प्रणाम दोस्तों। हरे कृष्णा हरे राम। आज हम बात करेंगे उन सवालों की जो आप रात को गूगल पर ढूंढते हैं लेकिन सही जवाब नहीं मिलता। आज वो जवाब मिलेगा आयुर्वेद की रोशनी में। डॉक्टर साहब, चौथा सवाल। बच्चों को बार बार सर्दी खांसी होती है और बहुत जल्दी बीमार पड़ते हैं। इम्यूनिटी कैसे बढ़ाए? सुगंधा जी, ये हर माँ का सवाल है और इसका सबसे पावरफुल जवाब है स्वर्ण प्राशन। यह हमारे आयुर्वेद के 16 संस्कार में से चौथा संस्कार है जो बच्चों के इम्यूनिटी को जड़ से मजबूत बनाता है। इसके अलावा च्यवनप्राश, हल्दी वाला दूध रात में और तुलसी, ये 3 चीज़ें बच्चों को रोज़ दें। बच्चे का शरीर खुद फाइट करना सीख जाएगा। और स्वर्ण प्राशन हमारे धात्री केयर में हर महीने के पुष्य नक्षत्र में मुफ्त दिया जाता है। डॉक्टर साहब, अगर आपका कोई सवाल है कमेंट में लिखें, हम हर सवाल का जवाब देंगे। जी बिल्कुल। धात्री केयर विद डॉक्टर राहुल सरकार आपकी सेवा में पूर्ण श्रद्धा के साथ सदैव है।